एवरीवन वेलकम टू माय चैनल। आशा करूचे समस्ते बहुत ही भलरे थिबे। आज वीडियो रे मु आपण मानक पई गोटे नुवा रेसिपी नेकी आछि। तो मु मो स्टाइल आज आपण मानक सहित एग एंड चिकन रो फ्राइड राइस रो रेसिपी शेयर करिवि। गोटा कि आपण माने बहुत ही इजीली बनै परिबे, जिते बेले चाहिए बनै दे परिबे एंड खाइबा पई मध्ये बहुत ही टेस्टी लागिबो। तो चलंतु एटा आज हम बनैबा स्टार्ट करिबा। ता पूर्व जो मैंने भी एपर्यंत मो चैनल को सब्सक्राइब करना मो चैनल नुआ अच्छा तो मो चैनल को सब्सक्राइब करदे। प्रथमे तो आपण मैंने नहीं जीवे चिकेन रो साइज आपण मैंने देखि पारुथिबे छोट छोट ही अच्छी। तो सेई चिकेन को भल भाव वॉश करी ताकू टिके चिपुड़ी नबा। देन सेतिरे लेंबू ऐड करबा। तो लेंबू गोलेबा द्वारा एथिर आइंस स्मेल टा बाहरी जाए। देन सेतिरे आमे आवश्यकता अनुसार लूण एवं हळदी ऐड करबा। एबे आमे याको मैरिनेट करके रखि दबा। एबे आमे नबा अरुआ चाउल। आपण मानकु बासुमती अरुआ पसंद जदि आपण सेटा नेबे, अलगा कोनोसी अरुआ चाउल जदि आपण मानकु पसंद तो आपण माने सेटा भी नै परिबे। जदि आपण मानकु बिरयानी चाउल पसंद ताहाले आपण माने बिरयानी चाउल मध्ये नै जाई परिबे। एबे आमे राइस पई पानी गरम करि नबा। सेई पानी गरम हेले सेथिरा आमे घियो ऐड कर नबा। घियो ऐड करबा द्वारा तार बास्ना बहुत ही बढ़िया आसीबो। देन सेथिरे आमे आवश्यकता अनुसार लूण मध्ये ऐड कर नबा। देन सेथिरे आमे किछि दालचीनी, गुजराती, गोलमरिच, तेजपत्र मध्ये ऐड करि नबा। राइस 70% कुक हेले आमे ताको गाली दबा। एठी मु नेछि छोटिया अदा खंडे। अदार बास्नाटा बहुत ही बढ़िया रहबो। तो अदा को पूरा छोट छोट साइज रो काटी नबा। देन मु एठी पियाज नेछि, गाजर नेछि, स्प्रिंग ओनियन नेछि। ए सब को आमे छोट छोट काटी दबा। बाकी पियाजटा को पूरा आमे छोट काटिबा नाही, तो टिके बड़ रखिले भलो। आपण मैंने जदि मोर पर्यंत भेज फ्राइड राइस वीडियो टी देखी ना मु कहबी भेज फ्राइड राइस भी वीडियो मु शेयर कर सारी ऑलरेडी। आपण मैंने जाइए देखी नियंतु जदि एपर्यंत देखी ना तार भी टेस्ट बहुत ही बढ़िया रहबो। बाकी नॉन वेज मुझे शेयर कर नथिली। तो यहाँ हूँ नॉन वेजिटेरियन को पाई। तो चिकेन एंड एग रे एबे सब जिनस रेडी हो जाइए। एबे हमें फ्राइड बनैबा। फ्राइड बनवाई आमको गोटे बड़ डिश नबार अच्छी जो थी कि लास्ट को फ्राइड कला बेले असुविधा हेनी। तो मुझे गोटे बड़ कढ़ई नहीं से आम अल्प टिके तेल प्रथमे नहीं जावा। से तेल रे किछिटा अंडा पकईकि ताको भुजिया बनईदबा। अंडार आवश्यकता अनुसार लूण आम ऐड करदबा। तो याको भुजिया बनै सारिकी आमे बाहर करि नबा। तो सेम कढ़ई रे आमे एबे आउ किछि तेल नै जिबा। तो सेई तेल रे आमे एबे मैरिनेट करी रखिथिबा चिकेन को भलो भाबरे फ्राई कर नबा। चिकेन रो साइज गुड़े को छोट अच्छी। तो आमको जम्मा टाइम लगिवनी एटा फ्राइड हबा पई। तो आपण मानको घर को जदि के रिलेटिव आसुचंदी आउ गोटे नॉन वेज डे अच्छी आउ आपण माने चाहुचंदी कम टाइम भितर किछि गोटे टेस्टी बनैया पई दबा पई, तो आपण मानको मु कहबी आपण माने एई आइटम टी निश्चित बनांतु। तो चिकेन टी 70% कुक हो सारी ऑलरेडी। एबे आमे ताकू साइड कर नबा। मझिरे जतिके तेल बाहरी आसीबो सेई तेल रे आमे काटिके रखिथिबा अदा को पकेइबा। गोटे कंचा लंका नै जिबा एंड काटिके रखिथिबा पियाज, गाजर, स्प्रिंग ओनियन को मध्य ऐड करिबा। चिकेन रे लूण पड़ीथिला। बाकी ए जो पियाज, गाजर, स्प्रिंग ओनियन पई जेतिकी आपणकर आवश्यकता अनुसार लूण पड़िबा कथा आपण माने सेतिकी ही लूण नै जिबे। तो एबे आमे नहीं जिबा 2 ରୁ 3 चम्मच टमाटो सॉस एंड 2 ରୁ 3 चम्मच चिली सॉस। मैंने भावुवे एथिरे सॉस कहीं बट एथिरे सॉस पड़िबा द्वारा यार टेस्ट रा सत्तरे बहुत बढ़ी जाए। एबे फ्राइड ऑलरेडी 90% हो साराणी। एथिरे एबे आमे ऐड करबा रेड चिली पाउडर, टिके धनिया पाउडर, टिके चिकेन पाउडर एंड एबे रखिथिबा सॉस को मध्य आमे ऐड करनबा। देन याको भलो भाबरे मिक्स करबा। से टाइम रे गैस फ्लेम को सिम रे रखिबा। देन आमे कुक करी रखिथिबा 70% राइस को मध्य एथिरे ऐड करि नेबा। को एबे गोटे 2 मिनिट फ्राइड कला परे लो फ्लेम रे एबे आमे सेथिरे भुजिया गुडी को जो बनैथिले अंडा भुजिया को मध्य ऐड करनबा। देन से ताको मध्य मिक्स कला परे आमे गोटे चम्मच घियो नै जिबा। लास्ट को सेथिरे धनिया पत्र पकेकी रेडी कर दबा हमरो एग एंड चिकेन फ्राइड राइस। तो आज पई एतिकी देखा नेक्स्ट वीडियो रे।